बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं रूहानी बुक यूट्यूब चैनल। वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आजकल का मौसम ऐसा है, हर एक शख्स को गला ख़राब है, खांसी है, तो ये अमल कीजिए, इंशाल्लाह शिफा मिलेगी। सूरत रहमान से मिलता है गले को फौरी आराम। जिस शख्स का गला ख़राब रहता हो या सीना तंग हो, थोड़ी सी देर में सांस फूल जाता हो, बुखार, दमा हो, बिलखुसूस लेक्चरार या तकरीर करने वाले ज़ात के लिए ये अमल बहुत कारआमद है। अमल क्या है कि रोज़ाना इशा की नमाज के बाद 100 बार सूरत रहमान की पहली 2 आयत पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अर्रहमान अल्लमल कुरआन। पानी के ऊपर दम करें और उसको पी लें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस मर्ज़ से फ़ौरी तौर के ऊपर निजात मिल जाएगी।